नदी के पास मिलेगा। बेटा हाथी से गौना नहीं लूंगी। ठीक और है। करेले की बात है ना द्वारपाल, हाथी सवारी न करे, चाहे ऊँची कोनो पैरा के खरही लागी हो, ऊपर बैठ लियो, समझो हाथी बैठे। राजपाल, माँ जी ने बताया है क्या बताएंगे कि कैला नदी के पास मिलेगा। तो तुम मौला घाट आओ, आगे हम तुमका टिकरा घाट मिलब। तुमका नहीं मालूम? जी हाँ। मौला घाट नहीं मालूम? नहीं मालूम। अगर तुमका गलत परत हुई, कठिन परत हुई, तुम ऐसा मंझरिया घाट मिलो, आगे हम तुमका पहाड़ा घाट मिल जाए। जब तुम्हें मिलेगा तो मुझे बता देना। तो ठीक है, तुम चलो मंझरिया घाट में, हम तुमका पहाड़ा पर घाट मिलब। ठीक माँ जी। माता जी करहला मिलेगा, हम लोग आपसे मुलाकात जरूर करेंगे। हाँ दोस्तों, इधर कहानी पर ध्यान दें। किस्सा वो दिखाए लगते जमाना, नसीहत की नसीहत होगी। हाँ दोस्तों, इधर कहानी पर ध्यान दें। करहला नदी के पास, इधर ढोला कुआं मंत्री अपना करहला पता लगाने जाते हैं। और इधर दोस्तों गली में, रास्ते में, जंगल में अपने चरवाह लोग अपनी गौवे चराते हैं। आगे देखिए कहानी कहाँ पर पहुंचती है। भैया यहाँ रास्ता निकल रहा है ना? यह रास्ता चला के यहाँ आए ताऊलाल हमारे माई बहन की और गैया खोल देते और पता नहीं कहाँ पाछे रह दे, पता नहीं खावे का तो कि वो खाता ही नहीं है। अरे वो चोर भाई पानी गैया गवाए झील गई। हाँ ये बता तो यहाँ क्या कर रहा है? ये चोर गैया तुमसे कह गए हैं कि मोरी गैया देखे रहे। हर राशि गैया तो प्रधान खेतों में चलती है। प्रधान? हाँ उसे सारे कहते प्रधान कहते पर खेतवा उठा लिया। खेतवा और का कहीं मैं तुझे आज सुनो खेतवा को चाहिए। अब मैं सारे पर सुन यू का पट्टा उठा ले। हमारे जेब में खेतवा ले अपने जेब में खेतवा ले घूमते हैं। अरे वो पट्टा है। हाँ वो है सारे। अच्छा और का अरे कहले उसे कहते हुआ बांध ले चल पटिया बांध ले पटिया वाली। ये रहा है नजर आवत है, चलो इनसे चलो पूछा जाए। जंगल में चरवाह लोग आवाज करते हैं, चलो पता लगाते हैं। तो लाल लाल माई भेड़ा देखे कतरे मोड़े यार ऐसा करो, सान नदिया वही दूरी है, घाट तो चला जाए आगे ये वाले। अरे ना जाए दुलारी, अरे ना जाए दुलारी, दूरी खेला ने माती ना जाए दुलारी।
तुम्हारे सो कर रहा था ससुर है संभार। तुम यहाँ का करो काय यहाँ का करो का निर्वंशीय है कह रे बात हम तुमसे एक बात पूछना चाहते हैं पूछना तेरी बुआ के पूछ लिया हम अरे सुनो पहले बात पूछा तो ही था और भैया करहिला देखो बता दो करहिला नहीं अब तुम लटकाए वाले थे आप साले हम जानवर पूछे साले हम जानवर पूछे तो साले करियाना घूमत बताओ बताओ तो सारे सड़वाए बतावत जानवर नहीं भैया सवारी करने वाला हाँ लादा हाँ हाँ बता दे भैया बता दे कहो मैं खेल बताओ तो इससे किसान घर की फरोही पूछती है अरे लादे फांदे वाला जिसके को यार सवारी करे वाला हाँ और यार तो किसान घर की फरुही है बताओ रे हाँ रे सवारी मिल गई बहुत बढ़िया तेज तेज घोड़ी की बलिहारी बिरिंग लगा बात चले तेवारी तन घोड़ी पर भुइमा पाओ आंध न जाए समूचा गाँव। ये कौन ऐसी सवारी है? चरवाहा जंगल मिले धोबी घर का गधा बताइए पागल गधे की सवारी को करता है इंसान। धोबी गधा के ऊपर बैठ ले लिया है कहीं है जमुने गांव में निकल जाइयो कहीं ढोला भैया खता के गाँव वहाँ घुमाओ तो ये सब मालूम है। तुम रुको ये बुलाया पे तुम रुको अब देख क्या चला है आज चला आज स्कूल बच्चे बराबर होते हैं। हमका जाना लड़गलिया बांदर तुम यह जगह रुको अब जाओ जाके प्रेम से पूछिए तब बताइए। ओए! सुनो यहाँ पहचान बताई अतना लंबा गर्दना अतनी लंबी टांगे अत्ता बड़ा पीठी भेट दोनों तरफ से नील सिंचाई कि इतना लंबा गर्दना अतनी लंबी टांगे
पीठी पत्ता बड़ा भेद दोनों तरफ से नीम से चाहिए। बस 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 वहाँ यार भैया हम ढोला भैया के गाँव में जाते कहो हम गाँव नहीं था वो राधा लाल के लड़का ढोला कुंवर है। नलुआ लंबा ढोलुआ मैं जाओ यार वही राधा लाल के लड़का ढोला कुंवर ढोलुआ और तुम बताओ न लोग ढोलुआ है कहेगा तो ढोलुआ यार मैं था दे भैया वहाँ क्या करता है जबकि सरी हुई का काट जाए हम। बताओ सर बताइए सुन छे हाँ चलती बहुत है दिल पीछे अरे ना चलिए अभी को तुम्हें साथ रहा है ऐसा है कब से नहाया नहीं तुम नहीं हम पैदा भर हंतर नहाए है ना ठीक है तो कोई तुम्हें साथ कहाँ जा रहे हैं गमने के तो उनसे कह दो आखिर गुआर दाबो है तब बताए नहीं से ना बताए मतलब हमसे न दबो ना तुमसे ना दबो ढोला भैया दबो हाँ नहीं दाबा हूँ एक घर जो है दाबा ए भैया लाभ तेल लगा कर दीजिए। रुको यह जगह रुको जो गाउन हो गया बयान ना किया ढोला भैया जो गाउन हो गया बयाला के चरवाह जंगल मिले क्या बताए बताई नहीं कहा था जिनका गाँव है उनसे कह दो हमारे ग्वाड़ दाबे तो बताई नहीं ना बताई गोपाल मैं चरवाहा के पैर कभी नहीं दबूंगा चरवाहा हो कि ना हो या बात न भैया ना भैया कहते समय समय की बात है समय होय बलवान मेला लूटा को पिता वही मर जाना ठीक है सेजिया सोना बहन साथ अगर सेजिया सो बहन साथ ना लिखा हो तो ये सारे खबरान गुआन न दाबे जाते हैं आज जैसी बात है लेकिन पैर और दबूंगा जगह जहाँ मरा है वह जगह बताओ क्रिया सारे बांधे तुम घूमत तो हो अरे चरवाहा ने तो रोज मिले कि बरसात बहुत है बोल लाओ चल इनका दे रहा हूं आओ
बताई सही करहला मरिगा गोपाल चलो है ठीक है एकदम जिंदा क्या एकदम जिंदा जब पर खड़े भैन तो धीरे धीरे भैया ताक लेते रहे और हमारे ग्वाड़ों में सतिर है जैसे शर्त लगाओ माता जी चिट्ठी बता दी शर्त लगाओ जो शर्त जोड़ के बैठ जी गोपाल हैं? माता जी साई जानवर है भैया इंसान से ज्यादा जानवर समझता है और नहीं मर जाना ठीक है सिद्धिया सोना बहन सचे नहीं ठीक गोपाल आज जैसी बात है असली कोशिश करूंगा जी आज तुमको सोच रहा तुम क्या कौड़ी पड़ी कि हाँ तुम्हारे गौरी को नहीं जाएंगे। क्या रहला कहता गौने नहीं जाएंगे? जी हाँ। रहला तुम गौने नहीं जाओगे? देखिए हम लोगों को नहीं मालूम था कि हमारे पास रहला है। और तुम्हें कैसे मालूम होगा कि हमारे पास ऊँट करेला मुझे खोज करने निकले हो? देखिए रहला और 12 साल तुम्हारे ब्याह के बीत रहे जाती, आज तक तुम्हें ये नहीं खबर लिया है कि मेरे पास ऊँट करेला भूखा प्यासा है। जब तुम्हारे कहने की चिट्ठी आई है तुम कहते मेरे गौना करा दो, मैं तुम्हारे गौने का करता ही नहीं जाऊंगा। मुझे नहीं मालूम था। हम लोगों को
तो हमसे मुलाकात भी करा देना। लेकर क्या करहला जिस समय आपको खोजने आए पहले ना हम जाएंगे, पहले तुम जाओगे। जीजा जी, जी हाँ ये दरबारी रहेगा हमारे साथ। माता जी दरबार में बैठी हूँ। जी। बातें बजाते जाना, कह देना प्रेम से। करहला उसके बाद गाने की तैयारी होगी। जी भाई, जी जाओ जाके कहिए आप। बहुत अच्छी बात। माता जी करहला मिल गया है, आपसे मुलाकात करना चाहता है। माता जी दरबार में बैठी हमारे मुलाकात कर। दरबार में विराजमान है। जी मैं जाकर माँ से मैं बात करूंगा और किसी ने बुलाते हैं क्या कदम से करीब पहला आज मैं तुझे देखकर बहुत खुश हो गई हूँ। ओ ठीक है माँ और बोला तू जानता होगा कि मैं भूखा प्यासा हूँ, मेरी माँ खबर नहीं लेती। क्या बात है, किस लिए काम तुम्हारा है मेरे से बोलिए। हाँ मैं बताती हूँ। अरे ले चलो भैया, इनकार क्यों हो गया? आखिर क्या बात है, इनकार क्यों हो गया? 8-12 साल तुम्हारे बेटे के गौने के बीत रहे हैं ब्याह हाँ। के। 12 साल बेटे के तुम्हारे ब्याह के बीत रहे हैं। 12 साल बेटे को अपना गौना लेना चाहती हो। हाँ, मैं तो दहेज में मिला था, आज तक ये नहीं खबर लिया कि मेरे पास ऊँट करेला भूखा के प्यासा है। जब तुम्हारे बेटे की चिट्ठी आई है तो मैं से कहा था गौना करा दो। मैं तुम्हारे बेटे को करता ही नहीं जाऊंगा। करहला देखिए, करहला हम लोगों को नहीं मालूम था कि हमारे पास करहला है। कैसे मालूम हो गया? देखिए जब उधर से पत्र आया जी, तब हमको मालूम हुआ, माता जी ने बताया करहला नदी के पास मिलेगा। तब हम आपको खोजने गए, तब आपको खोज के लेकर के आए, माता जी से मुलाकात कराए। करहला ऐसा नाजायज काम ऐसी बात है माँ जी, तुम बात दूर पड़ती हो और मेरी बात सुने। अरे जब तक ढोला नहीं है मेरी पिठिया पर, ढोला नहीं है मेरी पिठिया पर, तब तक
बेटा ढोला यहाँ माता जी करेला जो कह रहा है तो आप लोग सुना। जी, अगर करेला कह देगा कि अत्ते पानी में खड़े रहो, चाहे दोनों जने खड़े खड़े तब हो जाई, लेकिन खड़े हुए रहो। बेटा 750 कोस दूरी का मामला है। माँ हाँ बेटा करेला जो कुछ कहेगा वही तुम्हें करना पड़ेगा। मैं उसकी बात और सुनूंगा। करेला क्या क्या हमारा पुजारी दादा ये 50 रुपया चंदा देते हैं, और चंदा ले भैया, चंदा लीजिए अपने पास। बोलिए माता जी। माँ करेला तुम्हारे ही मन का कार्य करेंगे ढोला को। हाँ और ले जा, शौक से ले जा मेरे लाल को। हाँ करेला हाँ, चलो यार, चलो चले यार। और क्या मैं तुम्हारे गौने का जरूर चलूंगा, जी हाँ। मगर एक बात है, इसके बाद तुम्हारे गौने का चलूंगा। ऐसी कौन सी बात है? और मेरी बात सुनिए, जो बात है भैया करेला सच कहता है। क्या सर के साथ? अरे जिस समय गौना लेने जाओगे तो आपकी रानी शर्त मांगेगी, पति जी आज 12 साल शादी को आप क्या करते थे? तुम्हारा कहना होगा मुझे गौन ब्याह नहीं पता था, मैं अपनी माँ का दूध पी रहा था, मतलब बचपना था। जी हाँ। लेकिन बाई से कहेगा कौन? हम गोपाल दूध ही पिए लाधूसा हम खाई। मंत्रीवर देखिए माँ जी आपको बहुत मानती है। ठीक है, यही तो होगा। लेकिन ऐसे नहीं जाओ और अरे माता उतारी है या बबे लैया तारे, माता उतारी है। गौने माता जी ही आओ, कितना चले जाए, मारा ना तो कहीं न कहीं नहीं, 3 दफा कहो ना मारब तब तो कहीं बात ऐसे ही न कहा, नहीं 3 दफा कहो ना मारब तब तो कहीं। मैं तुझे नहीं मारूंगी, नहीं मारूंगी, नहीं मारूंगी। माता जी करेला ढोला भैया से कहा है हाँ कहा। कि जब तक तुम अपनी अम्मा दूध न पीहो तुम्हारे गौने न जा। हम हरा हाँ, हम हरा। माता जी करेला इसलिए कहा है जिस समय ढोला भैया गौना लेने जाएंगे आपकी बहू सचौती मांगेगी। मेरी बहू जी अच्छे अच्छे कि 12 साल शादी को गया, आप क्या करते थे? ढोला भैया का कहना होगा मुझे गौन ब्याह नहीं पता था, मैं अपनी माँ का दूध पी रहा, मतलब बचपना था। द्वारपाल जी